ସାର୍, ହକି ୱାର୍ଲଡ କପ୍ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା, ଏଭଳି ଆୟୋଜନ ଓଡ଼ିଶାକୁ ଗୋଟେ ଲାଭ ଦେବ କି ସବୁ କ୍ଷେତ୍ରକୁ? ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଇମେଜ୍ ରହିଯାଇଛି, ଲିଟିଲ୍ ବ୍ୟାକୱାର୍ଡ, ଇଟ୍ସ ଅ ପୁଅର ଷ୍ଟେଟ୍, ସୋ ଆମେ ଚାହୁଁଥିଲୁ ଥ୍ରୁ ଦ ୱାର୍ଲଡ କେସ୍ ୱି ୱିଲ୍ ଅଲସୋ ଶୋକେସ୍ ଦ ନ୍ୟୁ ଓଡ଼ିଶା। ରାଜ୍ୟ କ୍ରୀଡ଼ା ଓ ପର୍ଯ୍ୟଟନ ସଚିବ ବିଶାଲ କୁମାର ଦେବଙ୍କ ସହ ସିଧା କଥା ଆଜି ରାତି 9:30। ପ୍ରେମରେ ଧୋକା, ପ୍ରେମିକର ଚରମ ନିଷ୍ପତ୍ତି, ବ୍ଲାକମେଲର ଶିକାର, କ୍ରାଇମ୍ ବ୍ୟୁରୋରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଅପରେସନ ଡେଡ୍ ବଡି ଆଜି ରାତି 10:30। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି କେରଳର ଏହି ଚିତ୍ର। କେରଳରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷାର ପ୍ରକୋପ ରହିଛି, ଘର ସମସ୍ତ ଏରିଆରେ ଘର ବୁଡ଼ି ଯାଇଛି। ଏଥିରେ ଯାହା ବର୍ତ୍ତମାନର ସ୍ଥିତି ରହିଛି, 324 ଜଣଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇସାରିଛି। ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ 324 ମୃତ୍ୟୁ ସଂଖ୍ୟା ପହଞ୍ଚିବା ପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସଙ୍କଟାପନ୍ନ ଅବସ୍ଥାରେ ଅଛନ୍ତି କେରଳବାସୀ। ଅନ୍ୟପଟେ ଯଦି ଦେଖିବା, ଉଦ୍ଧାର କାର୍ଯ୍ୟ ବି ଜାରି ରହିଛି। ତେବେ 500 କୋଟିର ସହାୟତା ମଧ୍ୟ ଘୋଷଣା କରାଯାଇଛି ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ତରଫରୁ। ଏ ରହିଛି କେରଳର ଦୃଶ୍ୟ। କେରଳରେ ବନ୍ୟାର ପ୍ରକୋପ ବର୍ତ୍ତମାନ ଜାରି ରହିଛି। ପ୍ରବଳ ମାତ୍ରାରେ ବର୍ଷା ଯୋଗୁଁ ଘର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ବୁଡ଼ି ଯାଇଛି। ତେବେ NDRF ଏବଂ ସମସ୍ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦଳ ତରଫରୁ ଉଦ୍ଧାର କାର୍ଯ୍ୟ ଜାରି ରହିଛି। ତେବେ 324 ମୃତ୍ୟୁ ସଂଖ୍ୟା ପହଞ୍ଚି ସାରିଛି। ତେବେ ବନ୍ୟା ସହ ଲଢୁଛି କେରଳ ବର୍ତ୍ତମାନ, ପରିସ୍ଥିତି ଭୟଙ୍କର ରହିଛି। ଯୁଆଡ଼େ ଦେଖିଲେ ଖାଲି ପାଣି ଆଉ ପାଣି। ତେବେ କେରଳରେ ବନ୍ୟା ପରିସ୍ଥିତି ପରଖିଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି। ଆକାଶ ମାର୍ଗରୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ବନ୍ୟାଞ୍ଚଳ ପରିଦର୍ଶନ କରିବା ପାଇଁ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି। କେରଳର ବନ୍ୟା ସ୍ଥିତି ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ପରିଦର୍ଶନ କରିବା ପାଇଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ସେଠାରେ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି। ଯାହା ମୃତ୍ୟୁ ସଂଖ୍ୟା ରହିଛି 324 ପହଞ୍ଚିଛି। ତେବେ ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା ବର୍ତ୍ତମାନ, ଏବଂ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଦୁଃଖ ଦୁର୍ଦ୍ଦଶା ଭିତରେ କେରଳବାସୀ ଅଛନ୍ତି। ବନ୍ୟାଞ୍ଚଳ ବୁଲି ଦେଖିବା ପରେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ P Vijayanଙ୍କ ସହିତ ସମୀକ୍ଷା କରିଥିଲେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି। ଏହାପରେ ବନ୍ୟା ପୀଡ଼ିତଙ୍କ ପାଇଁ 500 କୋଟି ଟଙ୍କାର କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ସହାୟତା ମଧ୍ୟ ଘୋଷଣା କରିଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ। ତେବେ କେରଳରେ ବନ୍ୟା ସ୍ଥିତି ଭୟଙ୍କର ରୂପ ନେଇଛି। ଶତାବ୍ଦୀର ସବୁଠାରୁ ବଡ଼ ବନ୍ୟା ଯୋଗୁଁ ରାଜ୍ୟରେ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ 324 ଜଣଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଥିବା ଖବର ଆସୁଛି। ହଜାର ହଜାର ଲୋକ ବାସହରା ହୋଇଛନ୍ତି। 2 ଲକ୍ଷରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ଲୋକ ଏବେ 1568 ଆଶ୍ରୟସ୍ଥଳୀରେ ରହିଛନ୍ତି। ରାଜ୍ୟରେ ଏବେ ସମୁଦାୟ 80 ଡ୍ୟାମ୍ ଖୋଲାଯାଇଛି। 16 ସ୍ଥଳ ସେନା ଦଳ, 28 ନୌସେନା ଦଳ ଏବଂ 39 NDRF ଦଳ ଉଦ୍ଧାର କାର୍ଯ୍ୟରେ ନିୟୋଜିତ ହୋଇଛନ୍ତି। NDRF ଦ୍ୱାରା ଏଯାବତ 4000 ଲୋକଙ୍କୁ ଉଦ୍ଧାର କରାଯାଇପାରିଛି। ବନ୍ୟା ଜଳ ପ୍ରବେଶ କରିବାରୁ 26 ଅଗଷ୍ଟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କୋଚି ବିମାନ ବନ୍ଦରକୁ ବନ୍ଦ କରିଦିଆଯାଇଛି। ସେହିପରି କିଛି ସ୍ଥାନରେ ଟ୍ରେନ୍ ସେବା ମଧ୍ୟ ବାଧାପ୍ରାପ୍ତ ହୋଇଛି। ପ୍ରସିଦ୍ଧ ହିଲ୍ ଷ୍ଟେସନ ମୁନ୍ନାର ଗତ ଗୁରୁବାର ରାତିରେ 127 ମିଲିମିଟର ବର୍ଷା ଯୋଗୁଁ ବାହ୍ୟ ଜଗତରୁ ବିଚ୍ଛିନ୍ନ ହୋଇପଡ଼ିଛି। ରାଜ୍ୟର ଅର୍ଦ୍ଧାଧିକ ସହର ଗାଁଗୁଡ଼ିକ ଏବେ ଜଳମଗ୍ନ ହୋଇ ରହିଛି। ପେରିୟାର ନଦୀରୁ ବନ୍ୟା ଜଳ ଏବେ ଏର୍ଣ୍ଣାକୁଲମ ଏବଂ ଥ୍ରୁସୁରର ଅନେକ ଅଞ୍ଚଳକୁ ବୁଡ଼ାଇ ଦେଇଛି। ଆଲ୍ହାପୂଜା, ଏର୍ଣ୍ଣାକୁଲମ, ଥ୍ରୁସୁରରେ 70% ରାସ୍ତା ଜଳମଗ୍ନ ହୋଇ ରହିଥିବାରୁ ଭୟଙ୍କର ପରିସ୍ଥିତି ଉପୁଜିଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ପାନୀୟ ଜଳର ଘୋର ଅଭାବ ମଧ୍ୟ ଦେଖାଦେଇଛି। ନୌସେନା ବାହିନୀ 8 ଲକ୍ଷ ଲିଟର ଜଳ କୋଚିରେ ପହଞ୍ଚାଇଛି।
के सहदेवन आम सहित अच्छा केरल रु वर्तमान अधिक आलोचना करने सहदेवन जी आपका हालत अभी का हालत क्या है केरल में और एनडीआरएफ के टीम से किस तरह की उन लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है? अभी जो है स्थिति यहाँ पर गंभीर है। 14 जिलाओं में रेड अलर्ट डिक्लेयर किए हैं केरल के। हेलो, सुनाई दे रहे हैं? हेलो जी, आपकी मौत की संख्या किस तक पहुंची है और कितने लोगों की मौत हुई है उसके बारे में कुछ जानकारी? मौत की संख्या अभी 200 के करीबन है, लेकिन सिचुएशन अभी आर्मी वगैरह अभी एयरलिफ्टिंग वगैरह कर रहे हैं। बहुत सारे लोग पानी के बिल्डिंग के ऊपर खड़े हैं, उनको राहत का काम चल रहे हैं। तो अभी प्रधानमंत्री जी भी वहां पहुंचे हैं उन लोगों की हालात देखने के लिए, तो अभी उनकी किस तरह की आलोचना चल रही है और क्या सहायता देने के लिए अभी घोषणा की गई है? प्रधानमंत्री उनके हेलीकॉप्टर में घूम रहे हैं, वो देख रहे हैं। तो भी यहाँ पे इसको एक नेशनल डिजास्टर के रूप से डिक्लेयर करने का समय हो चुके हैं, बहुत सारे लोग उसमें अफेक्टेड हैं। तो अभी भी क्या वहाँ पे बारिश लगी हुई बारिश हो रही है अभी तक भी क्या वहाँ पर? बारिश अभी हो चुके हैं, तो जो इसमें से जो लो प्रेशर का थोड़ा कम हो चुके हैं, पानी थोड़ा उतर रहे हैं, लेकिन आने वाले दिन में इसका बहुत ज्यादा असर आएंगे। पीने का पानी, खाने का, सब रोड वगैरह टूट गए हैं, तो ट्रैवल की सुविधाएं बहुत मुश्किल से हैं। तो अभी फिलहाल बारिश कम है, रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए थोड़ा अच्छा जा चुके हैं। तो ज्यादातर किन किन एरिया ये सब जब अभी बाढ़ चल रही है किन किन एरिया में ज्यादातर इसका प्रभाव देखने को मिल रहा है अभी? ये खासकर से साउथ केरला में पतनमथिट्टा डिस्ट्रिक्ट है और सेंट्रल केरला में एर्नाकुलम और आयरवी डिस्ट्रिक्ट है, वायनाड डिस्ट्रिक्ट, ये सब अफेक्टेड है। लैंडस्लाइड और ये बहुत सारे डैम्स सब खुला, करीबन जो 40 ज्यादा डैम्स, करीबन 40 डैम्स खुले हैं, उससे भी पानी आ रहे हैं। तो ज्यादातर और बड़े शहर भी पानी में डूब गए हैं, एक मंदिर वगैरह फंस गए हैं। ज्यादातर लोगों को लोग मैट्रेस के ऊपर खड़े हैं, उनको लिफ्टिंग वगैरह कर रहे हैं और छोटे बॉड से लोगों को हटा रहे हैं। अलग अलग अर्नीस काम अलग अलग जगह पे की हैं, तो उसमें हम खास करके जो ओडिशा बंगाल से जो माइग्रेंट लेबर्स आए उनके उनको राहत के लिए मैं काम कर रहा हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। के सहदेवन थिले आम सहित अधिक आलोचना करथिले समने अधिकारी केरल रु तबे जेभले भाबरे वर्तमान रो ताजा अपडेट दउथिले। वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बन्या परिस्थिति समीक्षा करबा पई पहुंचे सारिछंती, तबे 500 कोटी रो सहायता मध्ये घोषणा करछंती, जहां सूचना रहिछ तांके पखरे मध्ये जे 324 वर्तमान मृत्यु संख्या छुइछि। तबे वर्तमान बन्यार परिस्थिति आहुरी विकट हेबाकु लागिछि, जेहेतु वर्षा मध्ये वर्तमान बे सेठरे जारी रहिछि, हजार हजार लोक बासहरा होती, 2 लक्ष ऊर्ध लोक एवं 1568 आश्रयस्थल वर्तमान स्थानांतरित होती। त्रिवेंद्रम से जैसे जैसे कोच्ची की तरफ बढ़ते हैं वैसे वैसे बाढ़ का असर साफ तौर पर नजर आता है। अलप्पी डिस्ट्रिक्ट बीच में पड़ता है और उसमें हरिपद कस्बा है, हाईवे के बिल्कुल साथ सटा हुआ यह कस्बा, और यहां पर आप स्थिति देखिए कि किस तरीके से पूरा का पूरा कस्बा पानी में डूब गया है। कई कई फीट पानी यहां पर आपको नजर आएगा। सामने देखिए घर का दरवाजा किस तरीके से आधा डूबा हुआ आपको नजर आ रहा है। साथ ही टेस्टिंग सेंटर है, यहां पर सरकारी टेस्टिंग सेंटर है, वो आपको आधा पानी में डूबा हुआ नजर आएगा। सड़क के दोनों तरफ जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आप देखिए किस तरीके से सारे जो घर हैं, मकान हैं, कोई भी किसी तरीके का कोई फैसिलिटी है वो तमाम चीजें, ये देखिए यहाँ पर एक रेस्टोरेंट बना हुआ था वो पूरी तरह से डूब गया है पानी में। ये तमाम जो सड़क के साथ में जितने भी घर थे, आप सामने गाड़ी देखिए, वो गाड़ी आधी पानी में आपको डूबी हुई नजर आएगी, आधे लेवल तक उसके पानी आ गया है। और तमाम जो दोनों तरफ सड़क के जो फैसिलिटीज हैं, आप इधर देखिए कि ये सारी दुकानें, पूरी मार्केट की मार्केट यहाँ पर
पानी में डूबी हुई नजर आएगी, सारी दुकानों में पानी यहाँ पर घुस गया है। ये तमाम जो दिक्कतें हैं लोगों को झेलनी पड़ रही हैं। सामने आप देखिए दुकान में से कैसे अपना सामान बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं तमाम लोग, और ये सबसे बड़ी दिक्कत इन तमाम कस्बों में, और यहाँ तक राहत पहुँचने का भी कोई आसार फिलहाल नजर नहीं आता है, क्योंकि जो सबसे बुरी तरह से अफेक्टेड जो इलाके हैं अभी सरकार वहीं पर मदद पहुंचाने में जुटी हुई है, और इस तरह के जो इलाके जिनमें कुछ फीट पानी घुस गया है, जिनमें घरों में पानी घुस गया है, वहां पर अभी रेस्क्यू करने के लिए या वहां पर पानी को निकालने की व्यवस्था करने का कोई स्थिति बनती हुई नजर नहीं आ रही है। जबकि मौसम विभाग ने आज भी यह अंदेशा जताया कि एलएपी में भी बारिश होगी, और जिस तरीके से हैवी रेनफॉल बताया है कोच्ची में, उसको देखते हुए लग रहा है कि कोच्ची में स्थिति और ज्यादा खराब हो सकती है। प्रधानमंत्री आज वहीं का हवाई सर्वेक्षण करने का उनका पूरा प्लान बना, और उसी के आधार पर ये देखकर मदद करने की केंद्र सरकार फैसला करेगी कि कितना मदद केरल को दिया जाए, कोई स्पेशल पैकेज दिया जाए। यानी स्थिति, आप जैसे जैसे त्रिवेंद्रम से कोच्ची की तरफ बढ़ रहे हैं या बाकी किसी डिस्ट्रिक्ट की तरफ बढ़ते हैं, त्रिवेंद्रम सबसे कम अफेक्टेड है, और जैसे जैसे आप केरल के दूसरे हिस्सों में जाते हैं तो साफ तौर पर बाढ़ का असर बड़े पैमाने पर केरल में नजर आता है। अनुराग ढांडा, न्यूज 18 इंडिया, त्रिवेंद्रम। केरल रे भयंकर बन्या परिस्थिति अकथनीय अवस्था रे अछंते लोके, एभले दुर्दिन समय रे केरल को सहयोग रो हात बढ़ाई ओडिसा, उद्धार कार्य रे शामिल हेबा पई ओडिसा रु जाइछंती अग्निशम विभाग कर्मचारी एवं ओड्राफ टीम, 225 अग्निशम कर्मचारी समेत 15 सुपरवाइजिंग ऑफिसर जाइछंती, संगरे नेछंती 75 टी पावर बोट, एमानकु एक स्वतंत्र विमान रे निया जाउछे। मुख्यमंत्री को निर्देश रे एही टीम जाउछे। गतकाली केरल रे उद्धार कार्य पई ओडिशा मुंडली एनडीआरएफ बाटालियन रु 6 टीम पठा जायछि, एने केरल सरकार को अनुरोध क्रमे एही टीम पठा जायछि। 132 जणिया एही दल भुवनेश्वर विमान बंदर रु बाहरी कालिकोट रे पहुंचि छथि। केरल मालापुरम जिल्लार भांगरा अंचल रे एही टीम को मुतयन करा जायछि। केंद्र सरकार को अनुरोध क्रमे राज्य सरकार ओडिशा फायर पर्सनल मानंकु बन्यारे साहाज्य करिवा पई केरल पठाउछन्। तांको अनुरोध क्रमे आमे 75 बोट एवं 75 बोट पई आवश्यक मैन पावर टोटल पाखापाखी 240 जन को स्पेशल एयरक्राफ्ट रे वर्तमान से माने केरल बाहरुछन्। ओडिशा फायर पई एटा निश्चित गोटे गर्व एवं गौरवर विषय। विगत दिन रे आपण जानिछन्ति आंध्रप्रदेश रे हुडहुड समय रे मध्ये ओडिशा फायर पर्सनल खूब भल जाय काम करथिले, जोटा प्रशंसित होइथिला। आजि मध्ये आमे आशा करूछु जेहेतु ओडिशा फायर पर्सनल को सिलेक्ट करा जायछि एवं स्वतंत्र भाव अनुरोध करा जाए ची। मु आशा करूची जे आमर फायर पर्सनल सेठी जाई उद्धार कार्य रे सहयोग करिवे एवं फ्लड रिलेटेड जो ऑपरेशन चली छि सेतरे समान गुटे गुरुत्वपूर्ण भूमिका निर्वाह करे। परवर्ती खबर को आसीबा, आज कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी को अध्यक्षता रे बसीथिबा बैठक शेष होईची। समस्त राज्य रो सीएलपी ओ प्रभारी को सहित आलोचना करथिले राहुल गांधी। 2019 निर्वाचन पई राहुल रणनीति प्रस्तुत करथिबा जणा पडची। बैठक परे पीसीसी सभापति निरंजन पटनायक कहिसेंती आसंता कालीठु 3 दिन धरि भुवनेश्वर हेबो इलेक्शन कमिटी बी पीईसी बैठक। 2019 निर्वाचन पई 3 दिन धरि रणनीति प्रस्तुत करिबो। कांग्रेस दलर प्रदेश इलेक्शन कमिटी बैठक सरिले आशायी प्रार्थी को टिकेट बंटा जाय पारे। अभी हम आज ही उड़ीसा जा रहे हैं, प्रदेश अध्यक्ष जी, सीएलपी लीडर सभी हम जा रहे हैं। अगले 3 दिन तक हमारा बहुत इंटेंस मीटिंग चलने वाला है, जिसमें हम सभी जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्षों को, नई जो कमेटियां बनी हैं उनकी बैठक करेंगे, प्रदेश इलेक्शन कमेटी की भी हम बैठक करेंगे। आगे चुनाव की क्या रणनीति होनी चाहिए, किस तरह से कैंपेन चलेगा, उस सबों के ऊपर हमने चर्चा करने का निर्णय लिया है। राफेल जो डील इनने करी है वो एक तरह से उड़ीसा के लिए खास तौर से, क्योंकि आप जानते हैं कि कोरापुट के अंदर हमारा इंजन प्लांट है, तो हमारे युवाओं के साथ, उड़ीसा के युवाओं के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ हुआ है। उसके लिए हम एक अलग से एक एजिटेशन प्लान कर रहे हैं, उड़ीसा सेंट्रिक हम संपन्न करेंगे। जो निकला है वो विरोध हो रहा है उड़ीसा में, मुझे नहीं लगता उसका मुझे बहुत स्वागत हुआ है। बहुत सारे हमारे नए चेहरे जो हैं, यूथ के चेहरे हैं, जो मैंने वादे करा था उनको हम लेके आए हैं। जयदेव जैना जी बहुत वरिष्ठ नेता हैं, और हमारा जो सबसे इम्पोर्टेंट जो काम रहता है वो ये रहता है कैंपेन का, और उसके साथ साथ वो कोर कमेटी के अध्यक्ष हैं, तो वो हर जिले के अंदर जाएंगे।
तो पार्टी ने ये माना है कि उनकी उपयोगिता वहाँ ज्यादा रहेगी क्योंकि वो फील्ड के व्यक्ति रहे। जो आलोचना चली प्लेन अच्छे चली आलोचना असमाप्त अच्छे संपर्क में अधिक आलोचना करने सीधा सड़क आम सहित अच्छा दिल्ली प्रतिनिधि लिपिका महंत। लिपिका जो भाव में आज कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी एक कमिटी डकई बैठक डक बैठक वर्तमान शेष हो कौन यार मुख्य प्रसंग सब रही आलोचना कौन होता देखंतु जोगमाया प्रथमे तो मुझक कह बैठक कांग्रेस बैठक शेष हो जाएगी। राहुल गांधी अध्यक्षतार चलुवा बैठक सरी जाइए कि आमर निरंजन पटनायक नरसिंह मिश्र और जितेन्द्र सिंह ओडिशा उपस्थित थिले अनेक 2019 निर्वाचन को नहीं अनेक आलोचना पर्यालोचना सरी जाइए अनेक निष्पत्ति निजाई रणनीति प्रस्तुत करते जो भाव देखा गले निरंजन पटनायक कह अनुजाई कालीठार तीनदिनिया पीईसी बैठक आरंभ होउठार कि तीन दिन धरी चलो जो अनेक गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति अनेक आलोचना पर्यालोचना तर्जमा करनेक आशायी प्रार्थी मानू टिकेट बंटा जबार टिकेट बंटा जबार टिकेट बंटा जाई पारे सेठारु एक नुआ लिस्ट तैयारी हेबो जेउथिरे कि आशायी प्रार्थी मानंक नाम रहिबो जहाँ को कांग्रेस रो केन्द्र प्रदेश एआईसीसी को पठा जिवो जेउठारे कि चूड़ांत मोहर मारिबे राहुल गांधी तापरे समस्त प्रार्थी मानंक टिकेट बंटा जिवो आउ से विषय आलोचना करा जिवो जोगमाया निश्चित भाव तेज रणनीति प्रस्तुत पीसीसी सभापति निजे जाए पहुंचे से कौन आलोचना करते कि प्रतिक्रिया पाई कि कौन थी रणनीति वर्तमान निरंजन पटनायक कहिबा अनुजाई ओडिशापाई से भली किछि आलोचना करा जाय नाही स्वतंत्र भाव ओडिशापाई से भली किछि आलोचना करा जाय नाही तांकर एहा समस्त राज्यर नेता प्रतिपक्ष अध्यक्ष समस्त एठार उपस्थित थिले से समस्त राज्य विषय 2019 निर्वाचन रे किभली भाव कांग्रेस प्रदर्शन करिवो से नै आलोचना करा जाय छी आहुरी मध्य ओडिशा को नै से भली भाव किछि स्वतंत्र आलोचना करा जाय नै किंतु कालीठार निरंजन पटनायक कहिबा अनुजाई कालीठार ओडिशा रे पीईसी बैठक आरंभ होउछि जहाँ कि तीन दिन धरी चलो से आशायी प्रार्थी मानू टिकेट बंटा जीव आगामी निर्वाचन को नहीं आउ से भली देखा गले आउ जितेन्द्र सिंह को कहिबा कथा थिला जो आमर जो नूतन कमिटी गठन करा जाइछि जो थे कि अनेक प्रार्थी असंतुष्ट अछन्ति से नै तांगर कहिबा थिला कि कहबार थिला कि किंतु नूतन टीम को नहीं आम से भली किसी शुणीना एपर्यंत से भली किसी आम पाखे सूचना नहीं असंतुष्ट थिबा नहीं समस्ते खुशी अच्छा नूतन टीम पाई 2019 निर्वाचन को नहीं कि भाव कांग्रेस तार प्रदर्शन कर से नहीं आलोचना कर बहुत बहुत धन्यवाद लिपिका समस्त सूचना नया दिल्ली आम प्रतिनिधि लिपिका महंत अधिक सूचना दौले कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी अध्यक्षता में बसी बैठक वर्तमान शेष हो आज श्रीमंदिर परिचालन कमिटी बैठक श्रीमंदिर प्रशासनिक कार्यालय में गजपति दिव्य सिंहदेव अध्यक्षतार हो बैठक श्रीमंदिर प्रशासन और सुप्रीमकोर्ट में चलित मास शेष सुधा दाखल कर सत्यपाठ सत्यपाठर रूपरेख कौन हो आलोचना सुप्रीमकोर्ट कटक आलोचना छतीसा निजोग बैठक निष्पत्ति नहीं हो तर्जमा सेपटे गतल जारी हो छतीसा निजोग प्रेस विज्ञप्ति मराठी प्रस्ताव रु 9 प्रस्ताव को सेवायत विरोध कर श्रीमंदिर प्रशासन विभ्रांतिकर तथ्य को विरोध कर छतीसा निजोग साप कामुड़े 7 वर्ष झीर मृत्यु होता बेले बापा गुरुतर हो गुरुतर बापा केन्दुझर जिला मुख्य चिकित्सालय में भर्ती कर केन्दुझर सदर ब्लक संकिरी गांव सुखदेव मुंडा पत्नी रश्मिता मुंडा और 7 वर्ष झील कुंतला मुंडा गतकाली गोटे घरे तले शुले विलंबित रात में गोटे चिति साप उभय बापा और झील को कामुड़ी संगे संगे चिकित्सा पाई से जिला मुख्य चिकित्सालय में भर्ती कर चिकित्साधीन अवस्था झील कुंतला मृत्यु घटा बेले बापा सुखदेव एवं मृत्यु संग्राम कर मलकानगिरी जिले में पुणि थे देखा मिली स्वास्थ्य सेवार करुण चित्र रास्ता खराब जो गांव को गलाना 108 आंबुलांस फल नदी पार हो 4 किलोमीटर खटिया बुहा हेले रोगी गोविंदपाली पंचायत गजियागुड़ा ग्राम लक्ष्मण
ପାଙ୍ଗି 5 ଦିନ ଧରି ଝାଡ଼ାବାନ୍ତି ସହିତ ଜ୍ୱରରେ ପୀଡ଼ିତ ପରେ ସେ ଗୁରୁତର ହୋଇପଡ଼ିଥିଲେ। ତେବେ ରାସ୍ତା ଖରାପ ଥିବାରୁ ଆମ୍ବୁଲାନ୍ସ ଆସିଲାନି, ତେଣୁ ପ୍ରଥମେ ସପ୍ତଧାରା ନଦୀ ପାର କରାଇବା ପରେ 4 କିଲୋମିଟର ଖଟିଆରେ ଲକ୍ଷ୍ମଣଙ୍କୁ ବୁହା ହୋଇଥିଲା। ଏହାପରେ ଏକ ଅଟୋରେ ମାଥିଲି ମେଡିକାଲରେ ଭର୍ତ୍ତି କରାଯାଇଥିଲା। କିଛିଦିନ ତଳେ ଏହି ଗାଁର ଜଣଙ୍କୁ ସାପ କାମୁଡ଼ିଥିଲା, ତେବେ ତାଙ୍କୁ ଖଟିଆରେ ବୋହି ଆଣିଥିବା ବେଳେ ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଥିଲା। ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟସେବା ଲାଗି ଆଦିବାସୀ ଲୋକେ ନିଜ ଜୀବନକୁ ବାଜି ଲଗାଇ ଖଟିଆରେ ନଦୀ ପାର ହୋଇ ମାଇଲ ମାଇଲ ବାଟ ଯାଉଛନ୍ତି। ବାରମ୍ବାର ଏପରି ଘଟଣା ଘଟୁଥିଲେ ମଧ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ଦୃଷ୍ଟି ପଡ଼ୁନଥିବା ଅଭିଯୋଗ ହୋଇଛି। ଗ୍ୟାସ୍ ଟାଙ୍କି ପାଇପ୍ ଲିକ୍ ହୋଇ ନିଆଁ ଲାଗିଯିବାରୁ 3 ଜଣ ବୁଲବମ୍ ଭକ୍ତ ଆହତ ହୋଇଛନ୍ତି। ସେମାନଙ୍କୁ ମାଲକାନଗିରି ଜିଲ୍ଲା ଖଇରପୁଟ ଗୋଷ୍ଠୀ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ କେନ୍ଦ୍ରରେ ଭର୍ତ୍ତି କରାଯାଇଛି। ବୁଲବମ୍ ଭକ୍ତ ବାଲିମେଳାରୁ ଗୁପ୍ତେଶ୍ୱର ଯାଉଥିବା ବେଳେ ଗତକାଲି ଖଇରପୁଟଠାରେ ରାତ୍ରି ଯାପନ କରିଥିଲେ। ଆଜି ସକାଳୁ ଗ୍ୟାସ୍ରେ ଜଳଖିଆ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରୁଥିବା ବେଳେ ଗ୍ୟାସ୍ ପାଇପ୍ ଲିକ୍ ହୋଇ ହଠାତ୍ ନିଆଁ ଲାଗିଥିଲା। ଆହତଙ୍କୁ ପ୍ରାଥମିକ ଚିକିତ୍ସା ପରେ ନିଜ ଘରକୁ ପଠାଇ ଦିଆଯାଇଥିବା ଡାକ୍ତର କହିଛନ୍ତି। ପୁଲିସ ଅପରାଧୀ ମୁହାଁମୁହିଁ, କୋରାପୁଟ ଗୋପବନ୍ଧୁ ନଗରରେ ଟାଉନ୍ ପୁଲିସ ଅପରାଧୀଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଗୁଳି ବିନିମୟ ହୋଇଛି। ତେବେ ଏହି ଗୁଳି ବିନିମୟରେ 3 ଦୁର୍ବୃତ୍ତ ଖସି ଯାଇଛନ୍ତି। ଅପରାଧୀମାନଙ୍କୁ ଧରିବାକୁ ଗଲାବେଳେ ପୁଲିସ ଉପରକୁ ଗୁଳି ଚାଳନା କରିଥିଲେ ଅପରାଧୀ। ପୁଲିସ ମଧ୍ୟ ପାଲଟା ଗୁଳି ଚାଳନା କରିଥିଲା, ବାଇକ୍ରେ ସେମାନେ ଖସି ଚାଲିଯାଇଥିଲେ। ସେମାନଙ୍କୁ ଧରିବାକୁ ପୁଲିସ ଚେଷ୍ଟା କରୁଥିବା କହିଛି। ସେମାନେ ଜିଲ୍ଲା ବାହାରେ ରହି କୋରାପୁଟ ଆସି ଅପରାଧ ଘଟାଉଥିବା ଜୟପୁର ଟାଉନ୍ ପୁଲିସ କହିଛି। ପୁଲିସ ଉପରକୁ ଗୁଳି ଚାଳନା ବେଳେ ଏକ ଖୋକା ଜବତ କରିଛି ପୁଲିସ। ଭୁବନେଶ୍ୱର ଖାରବଳ ନଗର ସୋଲଲାଇନ୍ ହୋଟେଲରେ ବେଆଇନ ଭାବେ ଡ୍ୟାନ୍ସ ବାର୍ ଚଳାଉଥିବା ଅଭିଯୋଗରେ ଖାରବଳ ନଗର ପୁଲିସ ରେଡ୍ କରିଛି। ଡ୍ୟାନ୍ସ ବାର୍ରୁ 10 ଜଣ ଯୁବତୀଙ୍କୁ ଉଦ୍ଧାର କରାଯାଇଛି। ଉଦ୍ଧାର ଯୁବତୀମାନଙ୍କୁ ସର୍ଟ ଷ୍ଟେ ହୋମ୍ରେ ରଖାଯାଇଥିବା ବେଳେ ଏମାନେ କୋଲକାତା, ଦିଲ୍ଲୀ, ପଞ୍ଜାବ, ଓଡ଼ିଶାର ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି। ସେପଟେ ପୁଲିସ ବାର୍ର 2 କର୍ମଚାରୀଙ୍କୁ ଅଟକ ରଖି ପଚରାଉଚରା କରୁଛି। ରାଜଧାନୀରେ କୌଣସି ଡ୍ୟାନ୍ସ ବାର୍କୁ ଲାଇସେନ୍ସ ମିଳିନାହିଁ। ପୂର୍ବରୁ କଟକ ରୋଡ୍ରେ ଥିବା ଏକ ଡ୍ୟାନ୍ସ ବାର୍ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ରେଡ୍ ହୋଇଥିଲା। ଲଗାଣ ବର୍ଷା ପରେ ବି ଛାଡ଼ିନି ଦୁର୍ଦ୍ଦଶା। କୋରାପୁଟ ଜିଲ୍ଲାରେ ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ ପ୍ରଖର ବର୍ଷା, ଜଳସ୍ରୋତରେ ଧୋଇଯାଇଛି ରାସ୍ତା। ସବୁଠାରୁ ଗୁରୁତର ସ୍ଥିତି ଦେଖାଦେଇଛି ଗୁପ୍ତେଶ୍ୱର ପୀଠକୁ ସଂଯୋଗ କରୁଥିବା ଆର୍ଡି ରୋଡ୍ରେ। ବର୍ଷା ଓ ବନ୍ୟା ଜଳରେ ରୋଡ୍ ଧୋଇଯାଇଥିବାରୁ ବିକଳ୍ପ ରାସ୍ତା ତଥା ପାଣିସିରି ବିଡ଼ାରୁ କେନ୍ଦୁବେଡ଼ା ରାସ୍ତା ଉପରେ ନିର୍ଭର କରୁଛନ୍ତି ଯାତ୍ରୀ ଓ କାଉଡ଼ିଆ। ତେବେ ଏହି ରାସ୍ତା ଉପରେ ବି ବର୍ଷା ପାଣି ଚାଲୁଥିବାରୁ ଶିବଭକ୍ତ ହଟହଟା ହେଉଥିବା ଅଭିଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ଜିଲ୍ଲାରେ 3 ଦିନର ଲଗାଣ ବର୍ଷା ପରେ ରାମଗିରିରୁ ଗୁପ୍ତେଶ୍ୱର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରାସ୍ତା ଉପରେ ଏବେ ବି ଚାଲିଛି ପାଣି। ଉପର ମୁଣ୍ଡରୁ ପାଣି ଆସିବାରୁ ମାଳଘାଟି ନିକଟ ସୁକୁନାଳ ବ୍ରିଜ୍ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଧୋଇ ହୋଇଯାଇଛି, ତେଣୁ ଏହି ରାସ୍ତାରୁ 6 କିଲୋମିଟର ରାସ୍ତା ଅତିକ୍ରମ କରିବା ହୋଇଛି କଷ୍ଟସାଧ୍ୟ। ଏମିତିକି କିଛି ଭକ୍ତ ଫେରି ଆସୁଥିବା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ରାସ୍ତା ଧୋଇଯାଇଥିବାରୁ ଗୁପ୍ତେଶ୍ୱର ସହ ଗୋଟିଏ ପଞ୍ଚାୟତ ଏବଂ 6ଟି ଗାଁକୁ ବିଚ୍ଛିନ୍ନ ହୋଇଛି ଯୋଗାଯୋଗ, ତେଣୁ ସ୍ଥାନୀୟ ଜନପ୍ରତିନିଧି ଓ ବୁଦ୍ଧିଜୀବୀ ତୁରନ୍ତ ରାସ୍ତା ମରାମତି ପାଇଁ ଦାବି କରିଛନ୍ତି। ଗଞ୍ଜାମ ଜିଲ୍ଲା ସଦର ମହକୁମା ଛତ୍ରପୁର ରେଳ ଧାରଣାରେ କଟି ମହିଳା ଡାକ୍ତରଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ। ମୃତ ମହିଳା ଜଣକ ହେଲେ ତରାଇ ପାଟପୁର ଅଞ୍ଚଳର ରଘୁନାଥ ଦାସଙ୍କ ଝିଅ ଅର୍ଚ୍ଚନା ଦାସ। ଅର୍ଚ୍ଚନା 4 ବର୍ଷ ପୂର୍ବେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଗାଡ଼କରଣ ଡାକ୍ତର ଅଞ୍ଜନ ଦାସଙ୍କୁ ବିବାହ କରିଥିଲେ। ଅନେକ ସମୟରେ ପାରିବାରିକ କଳହ ଯୋଗୁଁ ମାନସିକ ଚିନ୍ତାରେ ରହୁଥିବା ଅର୍ଚ୍ଚନାଙ୍କ ଘର ଲୋକ କହିଛନ୍ତି। ଏପରିକି ବାପାଙ୍କ ଘରେ ରହିବା ସହ ସିନ୍ଦୁରପୁର ପ୍ରାଥମିକ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟକେନ୍ଦ୍ର ଅଧିକାରୀ ଭାବେ ଅର୍ଚ୍ଚନା କାର୍ଯ୍ୟରତ ଥିଲେ। ଗତକାଲି ସକାଳୁ ତାଙ୍କର ମୃତଦେହ ରେଳ ଧାରଣାରୁ ଠାବ ହୋଇଥିବା ବେଳେ ଆତ୍ମହତ୍ୟା ନା ଦୁର୍ଘଟଣା ତାହା ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସ୍ୱଷ୍ଟ ହୋଇପାରିନି। ଖବର ପାଇ ଜିଆର୍ପି ଥାନା ପୁଲିସ ତଦନ୍ତ ଆରମ୍ଭ କରିଛି। ଏଥିସହ ମୃତଦେହକୁ ଉଦ୍ଧାର କରି ଶବ ବ୍ୟବଚ୍ଛେଦ ପାଇଁ ପଠାଯାଇଛି। ସେପଟେ ମୃତ୍ୟୁ ପାଇଁ ଶ୍ୱଶୁର ଘର ଦାୟୀ ବୋଲି ଅର୍ଚ୍ଚନାଙ୍କ ପରିବାର ଲୋକେ ଅଭିଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ମୁଜାଫରପୁର ବାଳିକା ଗୃହ ମାମଲାର ସମସ୍ତ ଅଭିଯୁକ୍ତଙ୍କୁ ଆଜି କୋର୍ଟରେ ହାଜର କରାଯିବ। ଗତ ଶୁଣାଣି ସମୟରେ ଅଭିଯୁକ୍ତ ବ୍ରଜେଶ ଠାକୁରଙ୍କ ଉପରେ କାଳିମାଡ଼ ହୋଇଥିଲା, ଯେଉଁଥିପାଇଁ ଏଥର କୋର୍ଟ ପରିସରରେ ସୁରକ୍ଷା ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ଆହୁରି କଡ଼ାକଡ଼ି କରାଯାଇଛି। ଗତକାଲି ମାମଲାର ତଦନ୍ତ ପାଇଁ ସିବିଆଇର ତଦନ୍ତକାରୀ ଦଳ ବିହାରର 12ଟି ସ୍ଥାନରେ ଚଢ଼ାଉ କରିଥିଲା। ଏଥିସହ ପାଟନାର ପୂର୍ବତନ ମନ୍ତ୍ରୀ ମଞ୍ଜୁ ବର୍ମାଙ୍କ ସମେତ ମାମଲାର ମୁଖ୍ୟ ଅଭିଯୁକ୍ତ ବ୍ରଜେଶ ଠାକୁରଙ୍କ ସମ୍ପର୍କୀୟ ଏବଂ ସହଯୋଗୀଙ୍କ ଘର ଉପରେ ମଧ୍ୟ ଚଢ଼ାଉ କରାଯାଇଥିଲା। ଚଢ଼ାଉ ସମୟରେ ଅନେକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କାଗଜପତ୍ର ସିବିଆଇ ହାତରେ ଲାଗିଛି, ଫଳରେ ତଦନ୍ତରେ ନୂଆ ଦିଗ ମିଳିବ ବୋଲି ସିବିଆଇ ଆଶା କରିଛି।
समय सरी खबर फटाफट को ये रखु अधिक खबर लॉगिन करूँ news18odia.com नमस्कार।